بھوڈو معاہدے پر دستخط کے بعد اسم کے کوکراجھار میں وزیر اعظم نریندر مودی کا ہوا زوردار استقبال. جلسہ عام میں وزیر اعظم نے کہا اسم میں اب ترقی ہی پہلی اور آخری ترجیح. ڈیفنس ایکسپو میں 23 ایم او یو پر ہوئے دستخط. وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا ریاستی حکومت دے رہی ہے سرمایہ کاری کے لیے بہتر سہولیات. وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا وزارت سرمایہ کاروں کو دے گی پورا تعاون. چین میں کورونا وائرس سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر ہوئی 630. ووہان صوبے میں 69 لوگوں کی ہوئی موت. 3000 سے زیادہ لوگ زیر اثر. اور ہائی اسکول اور انٹر کے بورڈ امتحانات کی تیاریاں مکمل. نائب وزیر اعلیٰ دنیش شرما نے کہا نقل روکنے کے لیے کیے گئے وسیع انتظامات. ہائی اسکول کے 12 اور انٹرمیڈیٹ کے 15 دنوں میں مکمل ہوں گے امتحانات. آداب, خبروں کے ساتھ حاضر ہوں میں دیبا ہاشمی. وزیر اعظم نریندر مودی اسم کے کوکراجھار میں بوڈو قبیلے کے درمیان تاریخی معاہدے کے جشن میں شرکت کرنے کے لیے پہنچے. مرکزی ریاستی اور بوڈو کے 4 گروپوں کے درمیان سہ رخی معاہدہ 27 جنوری کو مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کی موجودگی میں ہوا تھا. لوگوں نے وزیر اعظم کا روایتی انداز میں استقبال کیا. بوڈو اسم کے بڑے قبیلے میں سے ایک ہے جو اسم کے شمال میں برہم پتر ندی کی گھاٹی میں رہتے ہیں. کوکراجھار, چیرام, بکشا اور ادال گڑی میں تقریباً 30% کی آبادی بوڈو قبیلے کی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ اب حکومت کی کوشش ہے کہ اسم اکارڈ کی دفعہ 6 کو بھی جلد از جلد نافذ کیا جائے. انہوں نے کہا کہ میں اسم کے لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ اس معاملے سے وابستہ کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد مرکزی حکومت فوراً کارروائی کرے گی. اس معاملے سے جڑی کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد کیندر سرکار اور فرید گتی سے کارروائی کرے گی. ہم لٹکانے بھٹکانے والے لوگ نہیں ہیں, ہم ذمہ داری لینے کے سوبھاؤ کے لوگ ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ اب مرکزی حکومت, اسم حکومت اور بوڈو تحریک سے وابستہ تنظیموں نے جس تاریخی معاہدے پر رضامندی ظاہر کی ہے اور جس پر دستخط کیے ہیں اس کے بعد اب کوئی مطالبہ نہیں بچا ہے اور اب ترقی ہی پہلی اور آخری ترجیح ہے. اور بوڈو آندولن سے جڑے سنگٹھنوں نے جس ایتیہاسک ایکورڈ پر سہمتی جتائی ہے, جس پر سائن کیا ہے, اس کے بعد اب کوئی مانگ نہیں بچی ہے اور اب وکاس ہی ہماری پہلی پراتھمکتا ہے اور آخری بھی وہی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ بوڈو ٹیری ٹریول کاؤنسل, اسم حکومت اور مرکزی حکومت اب ساتھ مل کر سب کا ساتھ, سب کا وکاس اور سب کا وشواس کو نیا موڑ دیں گے. اس سے اسم میں بھی مضبوطی آئے گی اور ایک بھارت شریشٹھ بھارت کا جذبہ بھی مزید مضبوط ہوگا. آل بوڈو اسٹوڈنٹس یونین, نیشنل ڈیموکریٹک فرنٹ آف بوڈو لینڈ, اس سے جڑے تمام یوا ساتھیوں, بی ٹی سی کے چیف سی ہگراما ماہیلارے جی اور اسم سرکار کی پرتیبدھتا آپ سب نہ صرف میری طرف سے ابھینندن کے ادھیکاری ہیں لیکن پورے ہندوستان کی طرف سے ابھینندن کے ادھیکاری ہیں. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ 21ویں صدی کا بھارت اب یہ طے کر چکا ہے کہ ہمیں ماضی کے مسائل میں الجھ کر نہیں رہنا ہے. آج ملک مشکل سے مشکل چیلنجز حل کرنا چاہتا ہے. ملک کے سامنے کتنے ہی چیلنجز رہے ہیں جنہیں کبھی سیاسی وجوہات سے تو کبھی سماجی وجوہات سے نظر انداز کیا جاتا رہا ہے. دہائیوں سے ملک میں ایسے ہی چل رہا تھا. نارتھ ایسٹ کا موضوع ایسا مانا جاتا تھا جیسے کوئی ہاتھ لگانے کے لیے بھی تیار نہیں ہو. 21ویں صدی کا بھارت اب یہ درڑھ نشچے کر چکا ہے کہ اب ہمیں اتیت کی سمسیاؤں الجھ کر نہیں رہنا ہے. آج دیش مشکل سے مشکل چنوتیوں کا سمادھان چاہتا ہے. راجدھانی لکھنؤ میں چل رہے ڈیفنس ایکسپو میں کئی اہم کمپنیوں سے دفاع سے متعلق 23 معاہدوں پر دستخط کیے گئے ہیں. وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی موجودگی میں یہ معاہدے پورے کیے گئے.
उत्तर प्रदेश और डीआरडीओ के दरमियान मुआहदे पर दस्तखत किए गए। डीआरडीओ के जराए बनाए गए मेन माउंटेड कूलिंग सिस्टम, ऑप्टिकल टारगेट लोकेटर, 600 हाई पावर बैटरी का एमओयू साइन हुआ है। इस मौके पर वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि भारत में सरमायाकारी के लिए अच्छा माहौल है और इसमें हमारी वजारत पूरा तावुन देगी। और 2018-19 में डिफेंस सेक्टर की कंपनीज का प्रोडक्शन 80,000 करोड़ रुपए के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है, जिसमें प्राइवेट सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है वो 16,000 करोड़ रुपए का है। और डिफेंस पब्लिक सेक्टर और हमारी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की प्रोडक्शन एक्टिविटीज का लगभग 40% आउटसोर्स हो रहा है। और यह डिफेंस प्रोडक्शन में प्राइवेट सेक्टर की इम्पॉर्टेंस को भी यह दर्शाता है। मैं इस मौके पर आपको यह भी विश्वास दिलाना चाहता हूं कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस हर वह कार्य करेगी जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन के लिए आवश्यक होगा। कार्य ही नहीं करेगी बल्कि इसकी सक्सेस के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा जो भी आपको सहयोग चाहिए, हर सहयोग जो है उपलब्ध कराने के लिए हमारी मिनिस्ट्री तैयार रहेगी। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि वजारत दिफा ने एमओयू साइन होने को बंधन का नाम देकर जज्बाती तौर पर जोड़ा है। हमारी हुकूमत ने डिफेंस कॉरिडोर के साथ ही दिफाई पैदावार के शोबे में भी काम करने का फैसला किया। आज यूपीडा के साथ 30 एमओयू पर दस्तखत हुए हैं, जिसके जरिए 50,000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी होगी। ये सरमायाकारी इन सेक्टरों में होगी जो रियासत के कमजोर सेक्टर माने जाते हैं। इससे लोगों की तरक्की होगी। यूपीडा के माध्यम से आज यहाँ पर 23 एमओयू संपन्न हुए हैं, जिनके माध्यम से 50,000 करोड़ रुपए के दस्तावेज पर यहाँ पर हस्ताक्षर किए गए हैं कि इतने एमओयूज उत्तर प्रदेश के अंदर निवेश के लिए तैयार हैं। ये केवल एक एमओयूज नहीं है, यह उससे भी आगे जाकर के उत्तर प्रदेश की उन संभावनाओं को और जिस क्षेत्र में ये सभी रक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए उद्यम लगने जा रहे हैं या उससे जुड़े हुए एंकर यूनिट लगने जा रहे हैं, यह प्रदेश का आर्थिक रूप से कमजोर क्षेत्र माना जाता था, लेकिन बेहतर कनेक्टिविटी, प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था की मजबूत स्थिति, आदरणीय प्रधानमंत्री जी और आदरणीय रक्षा मंत्री जी के संकल्पों का प्रतिफल है कि एक डिफेंस एक्सपो के माध्यम से 50,000 करोड़ रुपए से अधिक के निवेश को हम उत्तर प्रदेश के अंदर आमंत्रित करने में सफल होंगे। और इसके साथ 2.5 से 3 लाख नौजवानों को सीधे सीधे नौकरी और रोजगार की संभावनाएं भी आगे बढ़ेंगी। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज डिफेंस एक्सपो 2020 में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि रिफ्लेक्शन में 23 एमओयू पर दस्तखत हो गए हैं। उन्होंने बताया कि रियासती हुकूमत सरमायाकारी के लिए बेहतर माहौल दे रही है, रिसर्च और डेवलपमेंट पर जोर दिया जा रहा है। वजीर आला ने कहा कि उत्तर प्रदेश में एमएसएमई सेक्टर सबसे ज्यादा मजबूत है और इसे तौसी देने का काम किया जा रहा है। एमएसएमई में उत्तर प्रदेश देश के अंदर नंबर एक पर है। हमारे पास 90 लाख इस प्रकार के एंकर यूनिट्स पहले से मौजूद हैं। हमारी सरकार 2 वर्ष पहले ही वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की अपनी एक यूनिक परियोजना पहले ही लागू कर चुकी है पूरे प्रदेश के अंदर, और हमने एमएसएमई को प्रोत्साहित करने के लिए स्टेट के स्तर पर भी अपने प्रयास किए हैं। स्किल डेवलपमेंट के साथ साथ नए स्टार्टअप को स्थापित करने की दिशा में भी हम लोगों ने काफ़ी अपनी कार्य योजनाएं आगे बढ़ाई हैं, और हमारी डिफेंस एंड एरोस्पेस की जो पॉलिसी है हमने उनको इस बारे में पूरी छूट दी है कि कोई भी उद्योग यहां पर रक्षा उत्पादन के क्षेत्र में आता है तो उसको ये छूट हमने दी है कि वह एक निश्चित सीमा तक एंकर यूनिट के लिए भी और स्टार्टअप स्थापित करने के लिए भी वहाँ पर वह अपने स्तर पर भी वो उसको हम इतनी सुविधा उपलब्ध करवाने जा रहे हैं।
आप आश्चर्य करेंगे कि अभी तक देश के अंदर कोई एमआरओ नहीं, और हमारे साथ आज ही जेवर के पास पहले एमआरओ के लिए आज ही हमारे साथ एमओयू हुआ है। स्पाइस जेट ने इसमें रुचि दिखाई है, हम उसको लैंड उपलब्ध कराने जा रहे हैं और वहां पर ये चीजें हम लोग लेकर के आने जा रहे हैं। चीन में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद बढ़कर 630 हो गई है। कोरोना वायरस मुतासर वुहान सूबे में 69 नई अमवात की वजह से यह तादाद बढ़कर 630 पहुंच गई है। वुहान में इससे निपटने के लिए स्टेडियम, ऑडिटोरियम और स्कूलों को अस्पतालों में तब्दील किया जा रहा है, साथ ही बड़ी तादाद में अस्पतालों की तामीर की जा रही है। चीन में अब तक 1500 बिस्तरों वाला एक नया मुस्तकिल अस्पताल खोला गया जो खास तौर से उन मरीजों के लिए बनाया गया है। इससे पहले वुहान में 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल एक अस्पताल की शुरुआत की गई थी। कोरोना वायरस को लेकर संभल जिले में भी अलर्ट जारी है। चाइना से हिंदुस्तान आने वाले हर शख्स की निगरानी की जा रही है। महकमा सेहत को मौसूल इत्तला के मुताबिक संभल जिले के 5 लोग जो चाइना से हिंदुस्तान लौटे हैं उनकी जांच की जा रही है। चीफ मेडिकल अफसर डॉक्टर अमिता सिंह ने बताया कि उन्हें भारत सरकार से 3 लोगों के बारे में पता चला है जो संभल जिले के हैं, लेकिन फिलहाल तीनों लोग संभल जिले में नहीं है और किसी में भी कोरोना वायरस का केस पॉजिटिव नहीं मिला है। हालांकि एहतियात के तौर पर इन सभी लोगों की निगरानी रखी जा रही है। जिला अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है जहां मुतासर मरीजों को रखा जा सके। कोरोना वायरस से जो लक्षण पैदा होते हैं वो फ्लू जैसे लक्षण होते हैं और इसमें चीन में काफी इसका संक्रमण है और भारत सरकार की तरफ से लगातार इसके बारे में निर्देश दिए जा रहे हैं। डॉक्टर्स को भी और आम जनता को भी हम बताएंगे इसके बारे में। और इसमें ये है कि कोरोना वायरस में जो लक्षण होते हैं संक्रमण में वो फ्लू जैसे होते हैं, तो जो भी व्यक्ति भारत में 15 जनवरी तक रहने के बाद इधर भारत लौटे हैं तो उनको जो है 14 दिन तक उनको कहीं उनको पहली बार तो उन्हें एयरपोर्ट पे ही उनकी स्क्रीनिंग हो जा रही है और उसके बाद जैसे वो अपने संबंधित जिले में जा रहे हैं तो उनको 14 दिन तक उनको आइसोलेशन में रखना होता है और अंडर ऑब्जर्वेशन रखना होता है और अगर उनमें कोई संक्रमण के निशान पाए जाते हैं जैसे कफ, कोल्ड या सांस लेने में दिक्कत तो फिर उनकी टेस्टिंग की जाती है। हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। 7784 इम्तिहान मराकज पर एक साथ 18 फरवरी 2020 से इम्तिहान शुरू हो रहे हैं। हाई स्कूल के इम्तिहान कुल 12 दिनों में मुकम्मल होकर 3 मार्च 2020 और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात कुल 15 दिनों में मुकम्मल होकर 6 मार्च 2020 को खत्म होंगे। नायब वजीर आला दिनेश शर्मा ने आज लखनऊ में नामनिगारों से बातचीत करते हुए कहा कि नकल रोकने के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। मौजूदा हुकूमत के जरिए इम्तिहान मराकज का इंतखाब उनकी सलाहियतों का पूरा इस्तेमाल करते हुए सॉफ्टवेयर के जरिए ऑनलाइन कराया गया है। हमारे दुनिया के सबसे बड़े शैक्षिक बोर्ड माध्यमिक शिक्षा परिषद प्रयागराज की परीक्षाएं आने वाली 18 फरवरी को हमारी परीक्षाएं शुरू हो रही हैं और 3 मार्च को ये परीक्षाएं समाप्त हो जाएंगी। कोऑर्डिनेटिंग कमेटी की मीटिंग में शामिल हुए अमेठी पहुंचे अमेठी के इंचार्ज और सूबे के रियासती वजीर मोहसिन रजा ने जगदीशपुर ब्लॉक का मुआयना किया। इस दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए मोहसिन रजा ने समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और आप पर निशाना साधते हुए कहा कि मोदी की हुकूमत में जितने भी फैसले किए गए वो सभी फैसले मुल्क के मफाद में किए गए। शाहीन बाग में जो लोग धरने पर बैठे हैं उन्हें सबसे ज्यादा सरकारी स्कीमों का फायदा मिला। अब कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और आपके पास कोई मुद्दा नहीं बचा है और इसी शाहीन बाग से उनकी दुकान चल रही है। बीजेपी सबको साथ लेकर चलती है और जो भी कानून बनता है वो मुल्क के मफाद में बनता है, इसलिए शाहीन बाग धरने का कोई जवाब नहीं है। जो लोग वहाँ बैठे हैं वो इनोसेंट लोग हैं, उन्हें कुछ नहीं पता है। उनके बीच में कुछ राजनीतिक दल, कांग्रेस है और भी वहाँ जैसे आम आदमी पार्टी है या उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी है, इस तरह के लोगों के पास अब कोई मुद्दा, कुछ काम बचा नहीं है, इसलिए इसी पर दुकान उनकी हमेशा चली है।
तुष्टिकरण और संप्रदायवाद की राजनीति वो लोग करते हैं। हम सबका साथ सबका विकास और सबके विश्वास की नीति पर काम करते हैं, इसलिए हम सबको लेकर चलते हैं। तो इसलिए जो भी कानून बनता है देश में वो जनहित में बनता है, देशहित में बनता है, इसका कोई औचित्य नहीं। अब बाराबंकी के हरक ब्लॉक की ग्राम पंचायत दौलतपुर के किसानों को फसलों में होने वाली बीमारियों से बचाव करने वाली दवाओं, टिश्यू कल्चर पौधों की जरूरत के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़ रहा। किसानों को अपने मोबाइल ऐप पर क्लिक करके मालूमात के साथ सारी सहूलियात घर बैठे ही मिल रही है। तैयार फसल को खरीदने वाले ताजर भी इस ऐप के जरिए किसानों के खेतों तक पहुंच रहे हैं। ये सब कुछ मुमकिन कर दिखाया है पद्मश्री से सरफराज तरक्की पजीर किसान रामचरण वर्मा के बेटे और तरक्की पजीर किसान राहुल वर्मा ने। राहुल वर्मा ने इंटरनेट से देही इलाके के किसानों के बढ़ते शौक को देखते हुए एक वेबसाइट और मोबाइल ऐप बनाया है। राहुल वर्मा वेबसाइट के जरिए किसानों को बेदार करने और घर बैठे खेती की मालूमात और हर मसले को हल करने का काम कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब और महाराष्ट्र समेत सिंगापुर, दुबई, अफ्रीका और फ्रांस समेत कई ममालिक के किसान और साइंसदान ऐप के जरिए उनके साथ जुड़े हुए हैं। कौशाम्बी में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने देही इलाके के लोगों को घर घर जाकर रुपए जमा करने और निकालने की सहूलत दी है। वजीर आजम की इस स्कीम का फायदा देही इलाके के लोग उठा रहे हैं। इस स्कीम के तहत देही इलाके में डाकिया लोगों के घर पर ही पेमेंट की अदायगी कर देगा। इस स्कीम के तहत देही बाशिंदे कम से कम 100 रुपए और ज्यादा से ज्यादा 10,000 रुपए निकाल सकते हैं। डिप्टी डाक मैनेजर इंद्रपाल गौतम ने बताया कि वजीर आजम ने इस स्कीम का इफ्तिताह किया था। इस स्कीम के तहत जिले में अब तक तकरीबन 10,000 खाते खोले जा चुके हैं। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, उनका एक थीम है आपका बैंक आपके द्वार। मतलब इसका मेन मकसद है हमारे जो गांव गांव में आदमी है उनको बैंक की सुविधाएं पहुंचाना। मतलब बैंक की जो सुविधाएं हैं हम बैंक में घर घर जाकर के आपका बैंक आपके द्वार, मतलब हमारा डाकिया जो है जब लेटर बांटने जाएगा तो उसको एक मोबाइल दी जाएगी। वो उस मोबाइल से जो है वो किसी भी बैंक का पैसा वो निकाल सकता है, कहीं किसी दूसरे बैंक के पैसे में अकाउंट में इसको भेज सकता है। प्रयागराज में आज मोतीलाल नेहरू इंजीनियरिंग तकनीकी इंस्टीट्यूट में टेक्नोकैट नुमाइश का इनेकाद किया गया, जिसमें तकरीबन 200 से ज्यादा इंजीनियरिंग के तलबा तालिबात ने हिस्सा लिया और अपने टेक्नोकैट हुनर का मुजाहरा किया। इस नुमाइश में BHU वाराणसी, IIIT इलाहाबाद, इलाहाबाद केंद्रीय यूनिवर्सिटी और मोतीलाल नेहरू इंजीनियरिंग तकनीकी इंस्टीट्यूट इलाहाबाद के इंजीनियरिंग के तलबा और तालिबात ने ड्रोन, रोबोट, बैटरी साइकिल, गाड़ी, दिव्यांग ट्राईसाइकिल और स्टडी मॉडल समेत तमाम आलात पेश किए। टेक्नोक्रेट सोनभद्र सिंह ने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक साइकिल जो बैटरी और पैडल से चलती है इसे सेंसर लगाकर तैयार किया गया है जो स्पीड लोकेशन बताता रहेगा, साथ ही साइकिल चोरी नहीं हो सकती। इसकी खासियत यह है कि अगर ड्राइवर नशे में है तो साइकिल नहीं चलेगी। सदल कुमार ने बताया कि दिव्यांगों के लिए ट्राई साइकिल बनाई गई है जो आवाज और ब्रेन से चलेगी। इस ट्राई साइकिल में ऐसा डेटाबेस के जरिए तैयार किया गया है जिससे दिव्यांग को किसी का सहारा नहीं लेना पड़ेगा। नंबर लेके आओ तो हम लोगों ने ऐसे मॉडल्स डेवलप किए हैं जिसके थ्रू हम लोग बच्चों को 9 से लेकर 12 तक का पूरा सिलेबस प्रैक्टिकल्स के थ्रू समझा देते हैं। जैसे कि एक ड्रोन के हेल्प से हम लोग फिजिक्स का 11th क्लास का लगभग 70% सिलेबस कवर कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक बाइक है जो कि पैडल से और साथ में बैटरी से भी चलती है, इसको हम लोग पैडल भी कर सकते हैं और साथ में हम लोग इसको बैटरी और मोटर से भी चला सकते हैं। इसमें क्या खास बात है? सर इसमें कई सारे इलेक्ट्रॉनिक इनोवेशन हैं। लाइक इसमें हम लोग अल्कोहल सेंसर यूज़ किया है, जो भी ड्रंक एंड ड्रिवन ड्राइवर होगा उसको ये मतलब वार्निंग दे देगा कि तुम ड्रिवन हो, तुम गाड़ी नहीं चला सकते हो। आगे प्रोसीड करेंगे हम लोग इसमें कि वो गाड़ी लॉक हो जाए। और साथ में इसमें हमने क्या बोलते हैं ये सारी इसकी स्पीड हो गई, इसकी क्या बोलते हैं वेलोसिटी, इसकी स्पीड हो गई, इसकी लोकेशन हो गई, इसकी टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, सारे डिटेल्स एक साइट पर आएंगे। तो जहाँ भी ये बाइक जाएगी हम इसका लोकेशन मुरादाबाद जिला मुल्क और दुनिया में अपनी पीतल की चमक के लिए मशहूर है, लेकिन इन दिनों पीतल नगरी में पीतल के अलावा भी बहुत कुछ ऐसा है जो पीतल नगरी के नाम और खूबसूरती में चार चांद लगा रहा है। इन दिनों मुरादाबाद नगर निगम में सफाई सर्वे 2020 चल रहा है, जिसमें अच्छी रैंकिंग पाने के लिए नगर निगम के जरिए पूरी कोशिश की जा रही है। नगर निगम के जरिए शहर में खसूसी सफाई मुहिम चलाकर शहर के बैतुल खला की सफाई से लेकर शहर की दीवारों को वॉल पेंटिंग के जरिए सजाया और संवारा जा रहा है। साथ ही सफाई के तई बेदार करने वाले सफाई पैगाम भी शहर की दीवारों पर तहरीर किए गए हैं।
प्रस्तुति में? देखिए, हम सभी जानते हैं कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में पूरा देश प्रतिभाग कर रहा है, और देश के साथ साथ हमारा अपना प्यारा शहर मुरादाबाद भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। पूरी तैयारी और दमखम के साथ हम इस सर्वेक्षण में उतरे हैं। हमने न सिर्फ जमीनी धरातल पे काम किया है, बल्कि ऐसी बहुत सारी आवश्यकताएं जो इस सर्वेक्षण के लिए होनी चाहिए थी उनको भी हम विकसित करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। शहर के जो हमारे शौचालय हैं उसमें 20% शौचालयों को हमने अपग्रेड किया है, और उनमें तमाम मूलभूत सुविधाएं जैसे डायपर्स, इंसिनरेटर्स, टॉवल्स, हैंड वॉश, ये सब विकसित किए गए हैं। और अभी हमने ODF प्लस की रैंकिंग के लिए भी अपनी दावेदारी प्रस्तुत की है, और निश्चित रूप से हम जन सहयोग से इसमें सफल होंगे। जी, काफ़ी बेहतर माहौल है। पहले हम गाजियाबाद साइड जाते थे NCR में, तो कई जगह हमें देखने को मिलता था, हमें लगता था काफ़ी खूबसूरत है, और हम सोचते थे कि शायद मुरादाबाद में भी ऐसा हो, मगर जल्दी हो गया। काफ़ी खूबसूरती है इससे, सारे पोस्टर वगैरह गलत हट गए हैं और लोग उल्टी सीधी गंदगी करते थे, सफाई होने के बाद लोग सफाई पर और ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, खूबसूरती शहर की बढ़ी है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मुहिम के तहत चित्रकूट के जिला मजिस्ट्रेट शीशमणि पांडे ने जिले में एक अनोखी पिंक कार्ड स्कीम की शुरुआत की है। जिले के इंचार्ज वजीर नंदगोपाल गुप्ता ने कुछ दिनों कबल ही चित्रकूट में वजीर आजम मोदी के जरिए चलाई जा रही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मुहिम को रफ्तार देने के लिए पिंक कार्ड तकसीम करके इस स्कीम की शुरुआत की थी। पिंक कार्ड स्कीम के तहत ऐसे 426 कुनबों की निशानदेही की गई है जिनके यहाँ सिर्फ बेटियां ही हैं। इन कुनबों को सरकारी इदारों और सरकारी स्कीमों में अव्वलियत दी जाएगी, साथ ही उनकी लड़कियों को सरकारी स्कूलों के साथ ही दर्जा 8 तक जिले के प्राइवेट स्कूलों में भी मुफ्त तालीम दी जाएगी, जिसके लिए जिले के कई प्राइवेट स्कूलों के मैनेजरों ने भी अपनी रजामंदी जिला इंतजामिया को दी है। तो योजना को पूरे देश में लागू किया जाए, तो हमारे माननीय जिलाधिकारी जी ने पिंक कार्ड योजना के द्वारा सर्वप्रथम जो है इसको स्टार्ट किया। हमारा स्कूल सबसे पहले जिले में इस चीज़ को घोषणा कर दिया है कि हम अपने यहाँ विद्यालय में सबसे सभी बच्चियों को, पिंक कार्ड धारे बच्चों को मुफ्त में शिक्षा देंगे। कार्यक्रम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का रखा गया। इस कार्यक्रम में एक अभिनव प्रयोग हमारे जनपद में किया जा रहा है। इसमें हम लोग ऐसे परिवार जिनके मात्र बेटियां हैं उनको एक पिंक कार्ड इशू कर रहे हैं, और उनको उस पिंक कार्ड के जरिए विभिन्न जो हमारी शासकीय योजनाएं हैं उनमें प्रायोरिटी देने का काम हम लोग करेंगे। सभी विभागों से हम लोगों ने बैठक कर ली है और सबको ये मैसेज कर दिया गया है। ऐसे अब तक करीब 425 परिवार चिन्हित हो चुके हैं, जिनमें से आज 40 परिवारों को पहले फेज में ये पिंक कार्ड हम लोगों ने वितरित किए हैं। उद्देश्य यह है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा है उसको धरातल पर हम लोग ले आए। हमीरपुर सदर दफ्तर से 50 किलोमीटर दूर सरेला ब्लॉक में छूटे हुए बच्चों और छूटी हुई हामला खवातीन के लिए सघन मिशन इंद्रधनुष मुहिम चलाई जा रही है। हमीरपुर जिले में ये मुहिम 4 मरहलों में चलाई जा रही है। सरेला ब्लॉक की आबादी 1,39,397 है। छूटी हुई हामला खवातीन की तादाद 61 और 0 से 2 बरस के बच्चों की तादाद 264 है। सघन मिशन इंद्रधनुष प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए ICDS महकमा, महकमे तालीम और पंचायती राज महकमे समेत कई महकमों का तावुन लिया जा रहा है। दो चरण पूरे हो चुके हैं, तीसरा चरण चल रहा है। दोनों चरणों में 100% के ऊपर अचीवमेंट बच्चों में भी और गर्भवती महिलाओं में भी हो चुका है, और इस बार भी 100% के अचीवमेंट हो जाएगा। सारा काम बहुत अच्छी तरीके से सिस्टमेटिक चल रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की अहम आयुष्मान भारत योजना की अमलावरी में बिजनौर जिला रियासत में अहम किरदार अदा कर रहा है। स्कीम में हदफ के मुकाबले आला रफ्तार पेश करते हुए बिजनौर जिला मुस्तफीदीन के गोल्डन कार्ड बनाने में रियासत में दूसरे मकाम पर है, जबकि तिब्बी सहूलत मुहैया कराने में रियासत में 5वीं पायदान पर है। चीफ मेडिकल अफसर विजय कुमार यादव ने बताया कि जिले में आयुष्मान योजना के तहत 2,87,358 गोल्डन कार्ड बांटे जाने के मुकाबले अभी तक 2,43,000 से ज्यादा गोल्डन कार्ड बनाकर तकरीबन 9,000 मुस्तफीदीन को 11 करोड़ रुपए से ज्यादा की तिब्बी सहूलियात मुहैया कराई जा चुकी है। अच्छा लाभ हुआ है, उसी से मेरा सारा काम हुआ है। मेरे पिताजी को अचानक से पेन हुआ पेट में,
और सारी कई दवाइयाँ दी लोकल स्तर पर, उसका आराम नहीं मिला। फिर प्राइवेट नर्सिंग होम में आए हम बिजनौर, और उसमें उनका बहुत अच्छे से इलाज हुआ, और आयुष्मान भारत के उसमें कार्ड से हमें कोई पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ी और अपने स्वस्थ हैं। हमें टारगेट मिला था 289,358 परिवारों का, जिसके अगेंस्ट हमने 243,575 परिवारों को कार्ड बना दिए हैं, जो कि हमारे प्रदेश में दूसरे नंबर पर आता है। इसके अलावा जो टोटल पेशेंट हमारे ट्रीट करे हैं 9,065 हैं। ट्रीटमेंट में भी हम दूसरे पाँचवें नंबर पर हैं प्रदेश में, और जो टोटल क्लेम हुआ है 11,79,35,045 का, इतने का क्लेम हमने फाइनल कर दिया है। बाराबंकी जिले की सरकारी सर्विस में काम करने वाली नेहा सिंह ने नेपाल में मुनक़िद इंडो नेपाल इंटरनेशनल एथलेटिक चैंपियनशिप में 100 मीटर की दौड़ और हाई जंप में गोल्ड मेडल जीतकर मुल्क का नाम रोशन किया। उनकी इस कामयाबी पर जिले के खेल शौकीन के साथ पूरा कुनबा बहुत खुश है। नेहा सिंह ने अभी तक 14 नेशनल और एक इंटरनेशनल के साथ तकरीबन 10 मरतबा स्टेट लेवल गेमों में हिस्सा लिया है, जिसमें उन्होंने 26 से ज्यादा गोल्ड मेडल भी जीते हैं। महज 14 साल की उम्र में ही उत्तर प्रदेश एथलेटिक्स मुकाबले में हिस्सा लेने का उन्हें मौका मिला और इसमें वो कामयाब रहीं। उसके बाद उन्होंने इसे अपने कैरियर के तौर पर मुंतखब किया। गेम में है और हम जॉब भी देख रहे हैं, दोनों चीज हम आपस में करते हैं, तो काफी कठिनाइयां होती हैं क्योंकि जॉब भी आपको टाइम पे करना है और इसके बाद आपको गेम भी खेलना है साथ में, तो दोनों चीजें मैनेज करना बहुत हमारे लिए टफ था क्योंकि सुबह उठना, फिर प्रैक्टिस पे जाना, फिर सुबह उठ के फिर भाग के आपको ऑफिस भी टाइम पे जाना है, फिर शाम को आपको फिर प्रैक्टिस करना है, फिर घर आना है। तो कोई भी चीज है, अगर लाइफ में जब तक हम एक गोल टारगेट होता है जिसे हम अचीव करना चाहते हैं, जब तक हम अपना टारगेट फिक्स नहीं करेंगे तो लाइफ में कोई चीज जल्दी मिलती नहीं है। तो एक दिमाग में था कि एक गोल फिक्स करना है, और अभी मैं इंटरनेशनल में गोल्ड मेडल लाई हूँ, तो उम्मीद है कि आगे मैं और भी अच्छा खेलूँ जिससे मैं ओलंपिक तक भी जाऊँ और अपने इंडिया का नाम रोशन कर सकूँ। गेम में उसका बहुत ज्यादा रुझान रहा है, गवर्नमेंट जॉब करने के साथ साथ वो गेम को भी अपने बहुत ज्यादा वक्त देती है, और उसने बहुत सारे नेशनल लेवल पे गोल्ड मेडल जीते हैं, और अभी हाल ही में उसने नेपाल में एक इंटरनेशनल इंडो गेम खेला जिसमें उसने गोल्ड मेडल जीता है, और उसका सपना है कि वो कॉमनवेल्थ गेम खेले और इंडिया के लिए गोल्ड मेडल जीते, और उसकी इस अचीवमेंट के बाद हम लोग बहुत खुश हैं, हमारा पूरा परिवार बहुत खुश है, देश बहुत गौरवान्वित फील कर रहा है। 2016 में स्वास्थ्य विभाग में सरकारी सेवा में कार्यरत हो गई, इसके बाद इसने लगातार मेहनत करके कई नेशनल गोल्ड मेडल करीब 15 पाया, राज्य स्तरीय बहुत मेडल पाया, और अभी इसने इंटरनेशनल नेपाल में खेल के गोल्ड मेडल जीत के आई है। ये हम लोगों को बहुत बड़ी खुशी की बात है, पूरे प्रदेश को गर्व है, पूरे परिवार को गर्व है कि हमारी बेटी और मेहनत करें और देश का प्रदेश का नाम रो। गाजियाबाद में वाकई HRIT इंजीनियरिंग कॉलेज ग्राउंड पर जिला हैंडबॉल एसोसिएशन की जानिब से 42वीं कौमी जूनियर बालिका हैंडबॉल चैंपियनशिप का इनेकाद किया जा रहा है। ये मुकाबला 4 फरवरी से 8 फरवरी तक मुनक़िद किया जा रहा है। इस मुकाबले में मुल्क के तकरीबन 25 रियासतों से जूनियर लड़कियों की टीम हिस्सा ले रही है। इसमें पंजाब, हरियाणा, आसाम, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, दिल्ली वगैरह रियासतों से आई लड़कियों में काफी जोश दिखाई दे रहा है। इस मुकाबले के कन्वेनर नरेंद्र शर्मा ने बताया कि यहीं पर इंडियन टीम के लिए भी सिलेक्शन किए जा रहे हैं, जो आगे चलकर हैंडबॉल में हिंदुस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इससे यहां हो रहे मैचों की अहमियत बढ़ जाती है, क्योंकि उन्हीं में से कोई एक लड़की कल हमारे मुल्क का नाम रोशन करेगी। 42वीं जूनियर गर्ल्स की हैंडबॉल चैंपियनशिप है, और इसमें इस वक्त 25 स्टेट यहाँ खेल रहे हैं, आए हुए हैं, जैसे आपके दमनदीप, केरला, तमिलनाडु, पूरा साउथ यहाँ पे है, पूरा नॉर्थ ईस्ट यहाँ पे है, नॉर्थ सब लोग यहाँ आए हुए हैं। और ये 4 तारीख को इसका इनॉग्रेशन हुआ था और 8 तारीख को इसका फाइनल होगा। यहाँ सिलेक्शन भी चल रहा है एक टीम का, जो इंडियन टीम यहाँ से तैयार होगी और वो यूथ एशियन चैंपियनशिप में खेलेंगे। अभी हमने 2 मैचेस खेले हैं, एक दादर नगर हवेली के साथ और एक हमारा असम के साथ था, दोनों हमने जीते हैं, और अब हमारा शायद लीग स्टेज हमने क्लियर कर लिया, अब हमारे प्री क्वार्टर्स।
इसी के साथ खबरें खत्म हुई। दीबा को दीजिए इजाजत। शब खैर।